हाय फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे इस चैनल पर। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं, हमने अभी थोड़े दिन पहले बिग बिलियन सेल चल रही थी फ्लिपकार्ट पर, उसमें से एक बहुत अच्छी और सस्ते रेट में USB टाइप सी केबल हमें मिल रही, जिसे हमने परचेज़ किया। आज आप सबको वो दिखाने जा रहे हैं कि वो ये केबल कैसी है, इसकी क्वालिटी कैसी है। तो चलिए देखते हैं अभी खोलकर इस पैकेट को कि कैसी है हमारी केबल। तो ये हमने खोल लिया है पैकेट, इसको साइड में रखते हैं। और ये देखिए दोस्तों, ये है पोर्ट्रॉनिक्स कनेक्ट कोर। पोर्ट्रॉनिक्स एक अच्छा ब्रांड है, अच्छे प्रोडक्ट बनाते हैं। और ये देखिए ये जो केबल है ये मेड इन इंडिया है। तो आई एम डैम श्योर कि ये एक अच्छी केबल होगी। इसमें 6 मंथ की वारंटी भी आती है, अगर आप देख पा रहे होंगे। ये देखिए 6 मंथ की वारंटी के साथ आती है ये केबल। चलो देखते हैं इसको खोलकर कैसी है ये मैंने फ़र्स्ट टाइम मंगाया है पोर्ट्रॉनिक्स का प्रोडक्ट। इससे पहले मैं बोट की जो USB टाइप सी थी वो यूज़ करता था। तो चलिए इस बार मैंने सोचा कि इसको भी ट्राई करके देखते हैं कैसी है ये। तो देखिए दोस्तों, ये रही हमारी पोर्ट्रॉनिक्स की टाइप सी केबल। देखिए इसकी क्वालिटी तो अच्छी लग रही है, ये देख सकते हैं आप। और जो केबल है काफ़ी थिक है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग लग रही है, मोटी का केबल है। तो आई एम श्योर कि ये अच्छी चलनी चाहिए। ये देखिए इस पे पोर्ट्रॉनिक्स का जो लोगो है वो बना हुआ है, ये देखिए। इससे पहले जो मेरे पास है वो केबल ये है, वो बोट की, जो मैंने 2 साल पहले ख़रीदी थी, वो भी बिग बिलियन डेज सेल में। तब ये मेरे को पड़ी थी, मैंने 150 रुपये में 2 ख़रीदी थी। लेकिन अभी ये जो पोर्ट्रॉनिक्स वाली है ये 79 रुपीज़ में पड़ी है मेरे को। और अच्छी क्वालिटी लग रही है। तो दोस्तों, अगर आप एक सस्ती और अच्छी क्वालिटी वाली केबल चाहते हो तो आप इस पोर्ट्रॉनिक्स की जो केबल है USB टाइप सी, इसको देख सकते हैं। बाकी इसमें जो आपको आउटपुट मिलता है वो 3 एम्प का मिलता है, और फास्ट डाटा सिंक के लिए है, और 1 मीटर की इसकी लेंथ है। तो अगर दोस्तों आप चाहते हैं एक सस्ती और टिकाऊ केबल तो इसको ख़रीद सकते हैं। तो ये वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।